हेलो भाई, मैं विक्की। स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने 47 में कितने क्या खर्चा है और क्या क्या लगा रखा है मैंने। तो शुरुआत करते हैं यहीं से। ये जो दोनों तरफ 47 बना रखी है, एक और इस साइड भी है, ये रही। ये दोनों पड़ी थी 250-250 की। ये और ये पूरा आया था यहाँ का, ये स्टिकर वगैरह सब कुछ को मिलाकर बता दूँ 750 रुपये का ये पड़ा था। बाकी स्पीकर हमारे 8500 के स्पीकर है और सीट कवर वगैरह है तो दीपावली पे लगाए थे ये। और पूरी लुक चेकआउट करो। और यहाँ नीचे लाइटें लगा रखी है, इनको चला के दिखाता हूँ अभी। चाबी चाबी कहाँ है, चाबी लेके आता हूँ अभी। ये रही चाबी, इसको लगाते हैं। और क्या स्विच ऑन, क्या चालू, ये चल के नीचे की लाइट है, ये यहाँ की चली है। और टायर वाली भी ये है, यहाँ पे लग गई टायर वाली भी, फोकस कर ले। और ये टायर की दोनों टायर में लगा रखी है, नीचे लगा रखी है रेड और ब्लू दोनों। और फ्लैशर पे लगा रखी है नीचे की। और छत की भी है, छत की भी दिखा दो। छत खोल रखी है इसकी, इसलिए अभी चला नहीं सकता इसको, ऐसे ही दिखाता हूँ। लो जी, पूरा पुलिस वाला सिस्टम कर रखा है, बिल्कुल एकदम जैसे चलती है तो ऐसा लगता है जैसे कि 100 नंबर आ गई है। और इनको भी फ्लैशर पे लगा रखा है, प्लेट वेलेट सब मजबूतियाँ काम कर रखा है यहाँ पे। और बाकी क्या और कुछ भी नहीं है, इतना ही सब कुछ था। तो सब्सक्राइब कर लो, आगे न्यू न्यू मोटिफिकेशन की वीडियो आएगी। तो तब तक लिए राम राम।